Okay, so the recording has started. So let us start today's lecture formally. Now, before starting today's lecture, one of the students who are present here has requested ke kyunki kal thoda sa internet connectivity ka issue tha. So the last problem humne solve ki thi, usko quickly review kar lein. Uske baad fir hum aaj ka lecture jo hai wo start karenge. So in the last lecture, this was the problem which we will discuss at the end of the lecture. That is, we have a particle that is traveling along a straight line and its displacement as a function of time is given to you. You are asked to determine the position and distance traveled by this particle in time interval of 6 seconds. Yehi problem tha jisko aap chah rahe the. Okay. So first of all, jahan tak taluk iske position ka hai, to position can be determined by simply putting t equal to 6 in this function. So putting t equal to 6 will give us s equal to minus 27. That is, this particle would be at a position coordinate of minus 27 feet after 6 second time interval. Okay, now in order to find out the distance traveled, we need to track the path of this particle. That is, for how much time this particle is traveling to the right, what is going to be its extreme s towards the right, then at what time this particle is going to travel towards the left, again what is going to be its extreme position once it reaches to that extreme left position, then finally what is going to be its end position. So we need to determine ki kitna extreme right or left tak ye move karta hai, so that we can add up those lengths in order to find out the total distance traveled. Uske liye humne kaha tha ki extreme position find out karne ke liye agar aap ye judge kar lete hain ki ye particle kis time ke upar zero yani velocity apna sign change kar rahi hai, to wo aapke liye extreme position find karna jo hai wo aasan ho jata hai. वो एक्सट्रीम पोजीशन फाइंड करने के लिए आपने किया क्या कि यू हैव पुट दिस वेलोसिटी फंक्शन टू बी इक्वल टू जीरो और उससे आपको दो रूट्स मिल गए इस इक्वेशन के, यानी टी इक्वल टू वन और टी इक्वल टू फाइव पे वेलोसिटी जीरो है. इन अदर वर्ड्स, ये वो दो टाइम के लाइंस हैं जिसके ऊपर वेलोसिटी अपना साइन एक तरह से चेंज कर रही है. फिर आपने किया क्या कि इन चीजों को टेबलर फॉर्म में लिख लिया, जिसमें आपने कोशिश ये करनी है कि आपके जो दो रूट्स आए, अब यहाँ तो इत्तेफाक से होल नंबर आए हैं 1 और 5, हो सकता है कभी आपके पास 1.2 और 3.8 आ रहे हो, तो आपने अपनी इस टेबल में उन दो रूट्स को लाजमी शामिल करना है, बिकॉज इन्हीं दो रूट्स पे आपको वो एस की एक्सट्रीम राइट और लेफ्ट पोजिशन जो है वो पता चलेंगी. सो अब आपने किया क्या, इन द एंड जब आपने ये टेबल बना लिया, इस टेबल बनाने के बाद आपने इस पार्टिकल के पाथ को ट्रैक किया कि जब टाइम जीरो था this particle was located at the origin, it means कि आपके पास जो position है इस particle की वो ये position आ रही है origin के ऊपर. जब t equal to 1 था, velocity positive थी, it means कि the particle would be travelling towards the right, और t equal to 1 पे जो s की extreme position आ रही है, that is 10.5 meters या 10.5 feet, वो ये आपकी position आ जाती है. उसके बाद from 1 till 5 the velocity is negative, ऐसे ही है. तो द वेलोसिटी इज नेगेटिव का क्या मतलब है कि द पार्टिकल वुड बी ट्रेवलिंग टुवर्ड्स द नेगेटिव साइड, और फिर 5 जब वेलोसिटी दोबारा जीरो होती है तो उसकी एक्सट्रीम पोजीशन आपको शो की गई है विच इज -37.5, वो आपकी ये वाली पोजीशन जो है वो हो जाती है. फाइनली फ्रॉम 5 to 6 द वेलोसिटी इज पॉजिटिव, दैट इज द पार्टिकल वुड बी ट्रेवलिंग टुवर्ड्स द पॉजिटिव एक्सिस फ्रॉम इट्स करंट पोजिशन जो -37.5 की है. कितना ट्रेवल करना है जब तक कि पोजिशन कोऑर्डिनेट -27 नहीं हो जाता. सो दिस इज द पोजिशन फॉर t equal to 6 when s equal to -27. So overall, अगर हम इसकी displacement की बात करें, so the displacement of this particle is going to be from its origin या जो इसकी reference position है to the final position which is this thing. So the displacement is s equal to -27. लेकिन जहां तक ताल्लुक distance travel का है, तो distance travel के लिए हम करते क्या है कि इसका particle का path track करते हैं which is this length. उसके बाद ये यहाँ से लेके यहाँ तक ट्रेवल करता है एंड देन फाइनली इट अगेन ट्रेवल्स फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट. सो द ओवरऑल डिस्टेंस ट्रेवल इज गोइंग टू बी 10.5 फीट प्लस 10.5 फीट प्लस 37.5 फीट प्लस 10.5 फीट विच इज इक्वल टू 69 फीट. तो जब जब आपको किसी भी प्रॉब्लम में डिस्टेंस ट्रेवल का कहा जाए तो उसमें आपने इसी तरीके को अप्लाई करना है, और उसमें जो क्रिटिकल चीज़ है वो ये है कि आपने वो एक्सट्रीम लेफ्ट और राइट वाली पोजिशंस को आइडेंटिफाई करने है, और वो किस तरह आप करेंगे, आप वेलोसिटी का जीरो के बराबर पुट करके अपने जो है वो उसकी रूट्स देखेंगे और उन रूट्स को आपने अपनी इस टेबल में लाजमी शामिल करने हैं. हर दफ़ा रेंडमली 1, 2, 3, 4, 5 नहीं कर देना, मे बी आपका रूट हो सकता है 1.5 और 2.7 हो. अगर आप 1, 2, 3, 4, 5 करेंगे तो कभी भी आप वो एक्सट्रीम पोजिशन जो है वो लोकेट नहीं कर सकेंगे.
Is it clear to all of you? Okay, I hope ke those who are attending online, wo to kal chuke yahan maujood the, to unhone samajh hi liye. Let us begin today's lecture. So starting with today's lecture, this is the slide which is shown to you. That is, we are going to cover the topic which is shown bold on this slide. Rectilinear kinematics, erratic motion. Today we are going to inshallah complete this particular topic. Aur agar thoda sa time bacha, to general curvilinear motion ki bhi ek do slide hai jo hai wo dekhenge. Okay, jis tarah last time baat hui thi, how do we differentiate between continuous and erratic motion? Continuous motion hum usko kehte hain when a particle has undergone continuous motion if its complete motion can be described using a single mathematical function. Whereas in case of erratic motion, ये जिसको हम irregular या inconsistent motion भी कहते हैं, उस case में होता क्या है कि the particle's motion cannot be described using a single mathematical function. Rather, आपका दो या तीन time period जिसमें वो particle different functions follow कर रहा होते हैं, हम उसको different time periods के हवाले से जो है वो उसकी analysis करते हैं. So starting with today's lecture, which is rectilinear kinematics, erratic motion. Whenever a particle's motion during a time period is erratic, yani inconsistent or irregular, it may be difficult to obtain a continuous mathematical function to describe its position, velocity or acceleration. So instead, the motion may best be described graphically using a series of curves that can be generated experimentally from the computer output, or एक्सपेरिमेंटली के बजाय हम ग्राफिकली के बजाय यहाँ इसको एनालिटिकली इन कर्व्स को जो है वो जनरेट कर रहे होंगे, हम फंक्शंस बना रहे होंगे और उन फंक्शंस की मदद से हम इन कर्व्स को जनरेट कर रहे होंगे. अब जहाँ तक ताल्लुक इसकी थ्योरी का है, तो थ्योरी इज नॉट दैट मच डिफरेंट फ्रॉम द फर्स्ट टॉपिक. सिर्फ फर्क क्या है इसमें और पहले टॉपिक में कि पहले पूरे का पूरा जो सोल्यूशन था वो एक मैथमेटिकल फंक्शन पर डिपेंड कर रहा था क्योंकि आपका मोशन कॉन्टिन्यूस था. इस केस में आपके पास वो पार्टिकल डिफरेंट टाइम इंटरवल्स में डिफरेंट फंक्शंस को फॉलो कर रहा होगा. फॉर्मूले वही हैं जो इससे पहले आपने रेक्टिलिनियर काइनेमेटिक्स के पढ़े थे, लेकिन आप उसको टाइम इंटरवल के हिसाब से उसकी तमाम एनालिसिस जो है वो कर रहे होंगे रादर देन अ सिंगल फंक्शन. अब इसमें आपको यू कैन हैव थ्री डिफरेंट सेट ऑफ प्रॉब्लम्स रेलिवेंट टू दिस टॉपिक. द फर्स्ट सेट ऑफ प्रॉब्लम इज कि आपको डिस्प्लेसमेंट टाइम या जिसको हम एसटी कर्व कहते हैं वो आपको किसी भी पार्टिकल का नोन है और आपसे कहा जा रहा हो कि you need to generate the velocity time curve as well as the acceleration time curve for the complete motion of that particle. usme aap kis tarah karenge ki agar aapko st curve ka pata hai, us curve ko aap ek dafa differentiate karenge ya us function ko ek dafa differentiate karenge, you will get the vt curve. usko aap plot kar lenge, isi tarah usko ek aur dafa differentiate karenge to aapko at curve jo hai wo mil jayega. So the first set of problem is ke the st curve is given to you and you are asked to determine the velocity time and acceleration time कर्व. द सेकेंड सेट ऑफ प्रॉब्लम क्या है कि आपको एक्सेलरेशन टाइम कर्व जो है वो दे दिया जाए और आपसे कहा जाए कि यू नीड टू ड्रॉ द वेलोसिटी टाइम एंड डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व. उसका क्या तरीका होता है कि आप एक दफा इंटीग्रेट करेंगे यू विल गेट द वेलोसिटी टाइम कर्व, एक और दफा इंटीग्रेट करेंगे यू विल गेट द डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व. सो द टू सेट ऑफ प्रॉब्लम तो आपकी ये हो गए. द थर्ड सेट इज कि आपको एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट कर्व दे दिया जाए यानी ए एस कर्व दे दिया जाए और आपसे कहा जाए कि उसका करस्पॉन्डिंग वी एस कर्व जनरेट करें या अल्टरनेटली वी एस कर्व दे दिया जाए और आपसे कहा जाए उसका करस्पॉन्डिंग एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट कर्व जो है वो जनरेट करें विदाउट इन्वॉल्विंग द टाइम वेरिएबल. वो किस तरह किया जा सकता है, कोई आइडिया? डू यू रिमेंबर द थर्ड जनरल काइनेमेटिक इक्वेशन? वॉट वॉज दैट इक्वेशन? I am not talking about constant acceleration. I am talking about the general kinematic equation. ADS equal to VdV. ये आपके पास तीसरी equation थी. अगर आपको याद हो, पहली equation क्या थी? V equal to ds by dt. Second equation was A equal to dv by dt. And the third kinematic equation was ADS equal to VdV. वो equation हम कब इस्तेमाल करते थे? If acceleration is given to us as a function of displacement and we are asked to find the velocity in any problem, तो फिर हम ADS equal to VdV वाली equation को इस्तेमाल करते थे. बिल्कुल इसी तरह अगर आपको acceleration, displacement या AS graph given है और आपसे VS graph कहा जा रहा है या VS graph given है आपसे AS graph कहा जा रहा है, तो then you are going to use this third kinematic equation ADS equal to VdV और उसको differentiate या इंटीग्रेट करके आप वो रेलिवेंट कर्व बना सकते हैं. हम आज के लेक्चर में इन तीनों सेट ऑफ प्रॉब्लम्स के हवाले से एक एक एग्जांपल जो है वो सॉल्व करेंगे ताकि थोड़ा सा आपको बेसिक आइडिया हो जाए कि इरेटिक मोशन के केस में किस तरह आपने प्रोसीड करना होता है, किस तरह आपने मुख्तलिफ कर्व जनरेट करने होते हैं और ना सिर्फ कर्व जनरेट करने होते हैं बल्कि साथ साथ हो सकता है कुछ अननोन क्वान्टिटीज भी हों वो भी आपने साथ साथ उन प्रॉब्लम में डिटर्मिन करनी होती हैं. सो वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन दिस टॉपिक मोर एलेबरेटली यूजिंग वेरियस एग्जाम्पल्स जो कि अभी हम एक एक करके
solve kar rahe honge. Okay, the problems and examples which are relevant. Examples jis tarah maine kaha 12.6, 7, 8 tino hum aaj class mein karenge because 12.6 is relevant to the first set of problem, 12.7 jo hai wo second set of problems ke hawale se aur 12.8 jo hai wo third set of problem ke hawale se. Uske alawa hum fir exercise ka bhi ek aur problem jo hai wo jo thoda sa different in tino examples se usko bhi hum solve kar rahe honge. प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स आपको यहाँ शो किए गए हैं. इनमें से जिस तरह मैंने अभी कहा कि हम एक आध प्रैक्टिस प्रॉब्लम भी सॉल्व कर रहे होंगे. ओके, स्टार्टिंग विद द वेरी फर्स्ट एग्जांपल ऑफ दिस इरेटिक मोशन. यू हैव अ पार्टिकल विच इज ट्रेवलिंग अलोंग अ स्ट्रेट लाइन पाथ. सो आपके पास ये जो पार्टिकल है या ये जो पर्सन है हु इज राइडिंग अ बाइसिकल. सो दिस पार्टिकल इज ट्रेवलिंग अलोंग अ स्ट्रेट लाइन एंड इट्स displacement time curve is shown to you. The motion of this particle is erratic. Erratic motion kis tarah hai ki aapko pehle 10 second ke dauran given hai ki this particle displacement is related with time according to the relationship s equal to t square. So for the first 10 second s is equal to t square ka relationship follow kiya ja raha hai. For the next 20 seconds that is from 10 till 30 this particle is following a straight line relationship between s and t, and that straight line relationship or linear relationship is given to you as s equal to 20t minus 100. So aapke paas do phases hain motion ke. In the first phase s is equal to t square, in the second phase s is given to you as 20t minus 100. So this particle is following erratic motion aur aapse kaha ja raha hai ki for this displacement time curve, yeah, from this displacement time curve of the particle you need to generate the corresponding velocity time graph as well as the acceleration time graph. The question is clear to you. Erratic motion ka samajh aa gaya. Isse pehle agar main continuous motion dekhta to ye do functions nahi aa rahe hote balki pure ke pura 0 se 30 seconds ek hi polynomial ke sath aapne define kiya hua tha to wo continuous motion tha. Yahan chuke aapke paas jo particle hai it is following different functions in different time intervals, to aapke paas ye particle jo hai wo erratic ya inconsistent motion kar rahe aur fir aapne iski phase wise analysis karni hai. जहां तक ताल्लुक इक्वेशंस का है या फॉर्मूलों का है वो वही इक्वेशन है जो हमने इससे पिछले टॉपिक में पढ़ी थी, लेकिन अब आप पूरे मोशन के बजाय उसको इंडिविजुअल फेजेस ऑफ मोशन के ऊपर जो है वो अप्लाई कर रहे होंगे. नाउ इरेटिक मोशन में जो सबसे अहम चीज है समझने के लिए, काइंडली दोबारा गौर से सुने, इरेटिक मोशन में जो सबसे अहम चीज है आपकी समझ के लिए वो ये है कि आपकी बाउंड्री कंडीशन इन फेजेस के हिसाब से चेंज हो जाती है. मतलब जो फर्स्ट फेज की फाइनल बाउंड्री कंडीशन है वो आपकी सेकंड फेज की इनिशियल कंडीशंस बन जाएगी. इसी तरह अगर वो तीन फेजेस होते तो सेकंड फेज की फाइनल बाउंड्री कंडीशंस आपके थर्ड फेज की इनिशियल कंडीशंस बन जाती हैं. तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि जब आप डिफरेंशिएट कर रहे होते हैं या इंटीग्रेट कर रहे होते हैं तो जो बाउंड्री कंडीशंस या लिमिट्स आप पुट कर रहे होते हैं उनको उसी हिसाब से आपने हर फेज के हिसाब से मॉडिफाई कर लेने हैं. सो दिस पार्टिकल इज हैविंग टू फेजेस ऑफ मोशन. इन द फर्स्ट फेज एस इज इक्वल टू टी स्क्वायर इज गिवन टू यू. इन द सेकंड फेज एस इक्वल टू 20t माइनस 100 इज given to you. Now before starting the solution of this problem, aapse mera ek chhota sa sawal hai ki let us suppose ki main aapse kehta ki aapke paas ye jo linear relationship hai s equal to 20t minus 100, let us suppose that this linear relationship for the particle is not given to you, rather ye graph to aapko given tha but that linear relationship is somehow missing on that graph. Is there some way of finding that linear relationship? Yes, sir. Anyone volunteer? Ji. Sir, equation of line कर लेंगे. हमारे पास इसके दो points हैं. Initial point, final point. Kindly जो online attend कर रहे हैं अभी फिलहाल, जब online वालों से question हो तो आप जवाब दें. अभी फिलहाल मैं जो physically present हैं यहाँ उनसे question कर रहा हूँ. जी. Okay, equation of a straight line between two points हम apply कर सकते हैं. What is that equation of a straight line? दोबारा बताएंगे. ओके जी, आपको इक्वेशन बता रहे हैं. देखिए, आपको जब भी कहा जाए मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा होगा कि व्हेनेवर यू आर आस्क्ड टू डिटरमिन द इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन देन देयर आर एटलीस्ट टू डिफरेंट वेज ऑफ फाइंडिंग द इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन. द फर्स्ट वन इज, क्या नाम है आपका? फरहान. जैसे कि फरहान ने कहा द फर्स्ट वे ऑफ फाइंडिंग द इक्वेशन इज y equal to mx plus c in which m is the slope and c is the y intercept. ठीक है, y intercept क्या होता है कि जहां वो slope y axis को cut करे
वो आप जो है वो इंटरसेप्ट देखते हैं. सो वन वे और द इजियर वे इज वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी. आपका क्या नाम है? तारिक. तो द सेकेंड वे ऑफ फाइंडिंग द इक्वेशन ऑफ ए स्ट्रेट लाइन वो है जो तारिक बता रहे हैं, जिसमें आपने देखा था कि y2 minus y1 over y minus y1 equal to x2 minus x1 over x minus x1. So these are two different ways of finding the equation of a straight line. क्योंकि जिस तरह मैंने कहा कि y equal to mx plus c जो है वो थोड़ा सा ज्यादा आसान है, तो हम उसी के ऊपर फोकस करेंगे कि जब भी हमें लीनियर रिलेशनशिप अगर तो ग्राफ पे गिवन है, वी कैन डायरेक्टली यूज दैट रिलेशनशिप. हाउएवर इफ द रिलेशनशिप इज नॉट गिवन टू अस ऑन दैट ग्राफ, सो वी कैन ऑलवेज डिराइव द फंक्शन अगर हमें वो उसके कोऑर्डिनेट्स पता हैं. मसलन इस केस में अगर हम कहते हैं कि 20t माइनस 100 नहीं गिवन, तो इक्वेशन ऑफ ए स्ट्रेट लाइन इज y इक्वल टू एम एक्स प्लस सी. इन दिस केस m इज द स्लोप एंड c इज द y इंटरसेप्ट. चूंकि हमारे पास y एक्सिस के ऊपर कोऑर्डिनेट s है, x एक्सिस के ऊपर t है, सो अगर हम अपनी कोऑर्डिनेट्स के हिसाब से इसको मॉडिफाई करें तो हमारी इक्वेशन बन जाती है s इक्वल टू एम टी प्लस सी, जिसमें m स्लोप है और c y इंटरसेप्ट है. s डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और t जो है वो टाइम एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. जहां तक ताल्लुक स्लोप का है, तो स्लोप किस तरह फाइंड करते हैं? y2 माइनस y1 ओवर x2 माइनस x1. सो फॉर दिस लीनियर रिलेशनशिप विच इज फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट, y2 इज 500, y1 इज 100, x2 इज 30, x1 इज 10. सो पुटिंग द वैल्यूज द स्लोप ऑफ दिस लाइन कम्स आउट टू बी 20. सो ये आपके पास स्लोप आ जाएगी विच इज 20. सो आवर इक्वेशन वुड बिकम s इक्वल टू 20t प्लस c. यहां तक क्लियर है रेक को जो यहां अटेंड कर रहे हैं? ओके. अब आपके पास लाइन की इक्वेशन आ गई s इक्वल टू 20t प्लस c. द नेक्स्ट स्टेप इज यू नीड टू फाइंड दैट y इंटरसेप्ट. अब वो y इंटरसेप्ट फाइंड करने के अगेन दो तरीके हैं. वन इज द ग्राफिकल मेथड कि आप इसको एक्चुअल ग्राफ पे प्लॉट करें, उसको एक्सटेंड करें, जहां वो टच कर रहा होगा y एक्सिस को वो आपका y इंटरसेप्ट हो जाएगा. बट इंस्टेड ऑफ यूजिंग दैट ग्राफिकल मेथड, एनी अदर स्टूडेंट अपार्ट फ्रॉम फरहान एंड तारिक जो जवाब देना चाहे कि ये y इंटरसेप्ट एनालिटिकली हम किस तरह डिटरमिन कर सकते हैं? वैल्यूज पुट कर दें. कौन से पॉइंट की, इनिशियल या फाइनल की? बिल्कुल ठीक है. इन ऑर्डर टू फाइंड आउट दिस y इंटरसेप्ट, आपके पास s इक्वल टू 20c प्लस 20t प्लस c जो इक्वेशन आई है, आइदर यू आर गोइंग टू पुट द वैल्यूज ऑफ s एंड t एट द इनिशियल पॉइंट व्हिच इज दिस पॉइंट, और यू आर गोइंग टू पुट द वैल्यूज ऑफ s एंड t ऑफ द फाइनल पॉइंट व्हिच आर दिस पॉइंट. सो या तो आप 100 और 10 पुट कर लें s और t, या 500 और 30 पुट कर लें इस इक्वेशन में, यू विल गेट द सेम वैल्यू ऑफ दिस y इंटरसेप्ट. फॉर एग्जांपल यहां हमने किया क्या है कि हमने इनिशियल वैल्यूज पुट किए कि व्हेन t इक्वल टू 10 s आपके पास 100 था. सो पुटिंग ऑल दीज वैल्यूज विल गिव अस द वैल्यू ऑफ c व्हिच इज द y इंटरसेप्ट टू बी इक्वल टू -100. सो नाउ आवर इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन इज कंप्लीट एंड द इक्वेशन वुड बिकम s इक्वल टू 20t -100, जो कि एक्चुअली आपको ग्राफ के ऊपर गिवन भी थी. वो है कि अगर आपको इन केस के लीनियर रिलेशनशिप ग्राफ पे गिवन नहीं है, तो देन यू कैन यूज दिस मेथड ऑफ स्ट्रेट लाइन इक्वेशन इन ऑर्डर टू फाइंड आउट दैट लीनियर रिलेशनशिप. अगेन ये सिर्फ लीनियर रिलेशनशिप के लिए, क्वाड्रेटिक या हायर ऑर्डर पॉलिनोमियल अगर कोई है तो वो तो डेफिनेटली आपको गिवन होगा ही होगा ग्राफ के ऊपर. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? ओके. दोज हु आर अटेंडिंग ऑनलाइन, कोई क्यूरी आपकी इक्वेशन ऑफ ए स्ट्रेट लाइन के हवाले से? क्लियर है तमाम चीजें? तो हम फिर सोल्यूशन की तरफ आए इस क्वेश्चन के. ओके, सिंस ऑल द थिंग्स आर क्लियर टू यू, सो लेट अस मूव टू द सोल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम. ओके, सोल्यूशन की तरफ जब हम जा रहे हैं, तो वी आर आस्क्ड टू डिटरमिन और ड्रॉ टू थिंग्स. द फर्स्ट वन इज द करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर दिस केस ऑफ एरेटिक मोशन, एंड सेकेंडली द एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ फॉर दिस पार्टिकल. सो इन ऑर्डर टू ड्रॉ द वेलोसिटी टाइम graph, what should be the procedure? कोई एक बंदा जी. बिल्कुल ठीक है. So for the first phase of motion, which is from 0 till 10 seconds, this is the first phase of motion, which is 0 till 10 seconds, the displacement as a function of time is given to you, that is s is equal to t square. So in order to find out velocity, वेलोसिटी क्या होती है? इट इज द फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट, दैट इज डी एस बाई डी टी. सो डिफ्रेंशिएटिंग दिस फंक्शन विद रिस्पेक्ट टू टाइम वुड गिव अस द वैल्यू
क्या हो जाएगी डिफरेंशिएट, टी स्क्वायर को डिफरेंशिएट करें इट वुड बिकम 2t. सो दिस इज द फंक्शन v इक्वल टू 2t, जो वेलोसिटी टाइम फंक्शन आपको जो है वो मिल गए. आपने किया क्या कि एट द एंड ऑफ दिस फर्स्ट फेज द एक्सट्रीम टाइम लिमिट वॉज 10 seconds, सो पुटिंग t इक्वल टू 10 हेयर वुड गिव यू द वैल्यू ऑफ वेलोसिटी टू बी इक्वल टू 20 feet per second एट द एंड ऑफ फर्स्ट फेज ऑफ मोशन. सो जहां तक ताल्लुक फंक्शन का है v इक्वल टू 2t, ये कौन सा रिलेशनशिप है वेलोसिटी और टाइम के दरमियान? लीनियर रिलेशनशिप है. इफ इट इज अ लीनियर रिलेशनशिप देन व्हाट शुड बी द ग्राफ ऑफ vt? स्ट्रेट लाइन. कहां से ये ओरिजिनेट होना चाहिए? ओरिजिन से. वजह क्या है कि 2t है, व्हेन यू पुट t इक्वल टू 0 v वुड बी इक्वल टू 0, सो यू आर गोइंग टू गेट अ स्ट्रेट लाइन स्टार्टिंग फ्रॉम ओरिजिन टिल 20. टाइम 10 होगा लेकिन वेलोसिटी की वैल्यू चूंकि आपके पास 20 आ रही है, इट मींस कि आपके पास जो ग्राफ आना चाहिए वो कुछ इस तरह का आना चाहिए कि जीरो से स्टार्ट होके वेलोसिटी की वैल्यू 20 के ऊपर जाके ये ग्राफ जो है वो रुक रहा हो. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? किसी को कोई डाउट, कोई क्यूरी इस हवाले से? ओके, फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 10 टिल 30 सेकेंड्स, द वेलोसिटी द डिस्प्लेसमेंट फंक्शन इज गिवन टू यू एज एस इक्वल टू 20t - 100. So in order to determine the velocity, we are again going to take the first derivative of this displacement with respect to time. So once you take the derivative of 20t - 100, 20t ka derivative kya ho jata hai? 20. Aur 100 ka derivative kya hoga? 0. So it means ke 20t - 100 ka derivative aapke paas 20 aa gaya. That is the velocity for the second phase of motion is going to be constant. Graph mein ye kaise plot hona chahiye? हॉरिजॉन्टल लाइन आ जानी चाहिए 20 के ऊपर. सो आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो है वो कुछ इस तरह का आ गया कि फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन आपके पास लीनियर रिलेशनशिप आ रहा था v इक्वल टू 2t अप टिल द वेलोसिटी इज इक्वल टू 20 feet per second, और फ्रॉम 10 टिल 30 सेकेंड द ग्राफ इज गोइंग टू बी अ स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल लाइन बिकॉज द वेलोसिटी इज कॉन्स्टेंट. सो दिस इज हाउ वी हैव जनरेटेड द वेलोसिटी टाइम कर्व फॉर दिस पार्टिकल विच इज हैविंग एरेटिक मोशन बट ट्रेवलिंग अलॉन्ग अ स्ट्रेट लाइन. Is the velocity time curve clear to all of you? Yes. फॉर्मूले जिस तरह हमने पहले बात की थी, क्योंकि रेक्टिलिनियर काइनेमेटिक्स है तो फॉर्मूले तो वही है जो इससे पिछले टॉपिक में इस्तेमाल हुए थे. फर्क क्या है इसमें और एरेटिक मोशन में कि बजाय इसके कि हम कंप्लीट मोशन पे वो फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, हम फेज वाइज जो आपके फंक्शन हैं उनके ऊपर वो फॉर्मूले जो है वो अप्लाई कर रहे हैं. और फेज वाइज जब हम अप्लाई कर रहे हैं तो थोड़ा सा हमने बाउंड्री कंडीशन का ख्याल रखना होता है. डिफ्रेंशिएट जब कर रहे हैं तो हमने देख लिया कि 20 feet आपके पास वेलोसिटी की वैल्यू आ गई है. जब आप इंटीग्रेट कर रहे होते हैं तो इंटीग्रेशन के वक्त मैं आपको दोबारा बताऊंगा कि किस तरह आपने बाउंड्री कंडीशंस को चेंज करना है अपनी. लेकिन फॉर द टाइम बीइंग वेलोसिटी टाइम कर्व इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? कोई क्वेश्चन जो आपका वेलोसिटी टाइम कर्व के हवाले से पूछना चाहें? ओके, नाउ मूविंग टू द एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ. एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ की अगर हम बात करें तो अगेन फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 0 till 10 seconds, द वेलोसिटी फंक्शन इज गिवन टू यू एस वी इक्वल टू 2t, जो ऑलरेडी आपने पिछले स्टेप में फाइंड किया था. सो इन ऑर्डर टू फाइंड आउट एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन इज बेसिकली द फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव ऑफ वेलोसिटी. सो ए वी बाई डी टी, सो आप जब 2t को डिफ्रेंशिएट करेंगे इट कम्स आउट टू बी 2 feet per second square. इट मीन्स कि आपके पास जो एक्सेलरेशन है फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन इज गोइंग टू बी कॉन्स्टेंट विच इज 2 feet per second square. इस एक्सेलरेशन को अगर हम ग्राफ की फॉर्म में बनाना चाहें तो किस तरह का ग्राफ होना चाहिए? हॉरिजॉन्टल लाइन होनी चाहिए 2 feet के ऊपर. सो आपके पास एक इस तरह की लाइन आ जाएगी फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन, हॉरिजॉन्टल लाइन 2 feet per second square की एक्सेलरेशन के साथ. फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 10 till 30 seconds, द वेलोसिटी वॉज कॉन्स्टेंट विच इज 20 feet per second, जो कि आपने स्टेप नंबर 1 में फाइंड की थी. सो वंस द वेलोसिटी इज कॉन्स्टेंट द फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम इज गोइंग टू बी 0. सो फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन आपके पास एक्सेलरेशन जो है वो 0 आ गई. सो फॉर द फर्स्ट फेज द एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट विच इज 2 feet per second square. फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन आपके पास जो एक्सेलरेशन है दैट इज गोइंग टू बी 0, या आपने उसको जो ड्रॉ करना है तो 0 वाली जो एक्सेलरेशन की लाइन है उस पर आपने 10 से 30 seconds तक एक जस्ट सिंबॉलिकली एक लाइन ड्रॉ कर दी जो कि 0 एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रही थी. सो दिस इज हाउ यू कैन जनरेट द वेलोसिटी टाइम एंड एक्सेलरेशन टाइम कर्व्स इफ द डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व इज नोन टू यू.
Is it clear to all of you? Okay, those who are attending online, do you have any question regarding this example? अगर कोई क्वेश्चन है, you can raise your hand. शायद आप अपने आप को अनम्यूट अगर नहीं कर सकते तो आई एम गोइंग टू लेट यू आस्क द क्वेश्चन. अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो देन वी कैन मूव फॉरवर्ड. ओके, सो सिंस नो हैंड इज बीइंग रेज्ड अप टिल दिस पॉइंट, सो इट मींस के एवरीथिंग इज क्लियर टू यू. सो लेट अस मूव टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल विच इज गोइंग टू बी फ्रॉम द सेकेंड सेट ऑफ प्रॉब्लम्स जो कि आपसे अभी स्टार्ट में हमने शेयर की थी. ओके, इस प्रॉब्लम में क्या है कि यू हैव अ पार्टिकल विच इज स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट एंड देन ट्रेवल्स अलोंग अ स्ट्रेट लाइन सच दैट फॉर द फर्स्ट 10 सेकेंड्स ऑफ मोशन दिस पार्टिकल इज एक्सेलरेटिंग एट अ कॉन्स्टेंट रेट ऑफ 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर. सो फॉर द फर्स्ट 10 सेकेंड आपके पास ये जो पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा है इट इज एक्सेलरेटिंग एट अ कॉन्स्टेंट रेट ऑफ 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट. For the second phase of motion, which is from 10 seconds onward, this particle is decelerating at a constant rate of minus 2 meters per second square. So, पहले 10 सेकेंड वो एक्सेलरेट कर रहे हैं, उसके बाद वो कॉन्स्टेंट रेट के साथ डिसेलरेट कर रहे हैं. अब अगर ये डिसेलरेट कर रहे हैं किसी रेट के साथ तो देर इज गोइंग टू बी सम पॉइंट वेयर दिस पार्टिकल इज गोइंग टू स्टॉप. सो आपने ना सिर्फ इस AT ग्राफ से करस्पॉन्डिंग VT और ST ग्राफ जनरेट करने बल्कि आपने साथ साथ वो टाइम भी फाइंड आउट करना है T डैश जिसके ऊपर जाके अगर ये इस रेट के साथ डिसेलरेट करे ये पार्टिकल किस टाइम पे जाके इट इज गोइंग टू स्टॉप. सेकेंडली जो एक और चीज आपने फाइंड करनी है कि स्टॉप होने तक इसने कितना पोजिशन कोऑर्डिनेट जो है वो ट्रेवल किया है वो भी आपने जो है वो डिटरमिन करना है. सो यू नीड टू डिटरमिन टू थिंग्स अपार्ट फ्रॉम ड्रॉइंग द VT and AT, VT and ST graph. That is what is going to be the time जिस पे जाके ये रुक रहा है और रुकने तक इसने कितना position coordinate travel किया है. That you need to determine. So I hope that the question is clear to all of you. Okay, if the question is clear to all of you, let us move towards the solution of this problem. Again, starting with the velocity time. ग्राफ कि किस तरह हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ जनरेट करने फ्रॉम दिस एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ. ओके, फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 0 टिल 10 सेकेंड द एक्सेलरेशन इज गिवन टू यू एज 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वेयर. सो सिंस द एक्सेलरेशन फॉर फर्स्ट फेज ऑफ मोशन इज नोन टू अस दैट इज a इक्वल टू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर. But we also know that acceleration is dv by dt. So we can write dv equal to a dt. So aapke paas ye cheez aa gayi hai dv equal to a dt which is 10 dt in this particular case. Then you integrate both sides of this equation and putting the boundary conditions jo ki aapko given hai ke since it is starting from rest so initial velocity iski zero ho gayi when t equal to 0. Aapne iski velocity find karni hai when t equal to t. सो वंस यू इंटीग्रेट इट 10 डी टी 10 बाहर आ गया कॉन्स्टेंट है डी टी का इंटीग्रल लें तो क्या आता है इंटीग्रेशन कुछ याद है डायनेमिक्स में आपको काफी फ्रीक्वेंटली ये डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन इस्तेमाल करनी पड़ेगी तो अपनी मैथमेटिक्स मैट्रिक FSC और जो आपने फर्स्ट सेमेस्टर में कैलकुलस का कोर्स पढ़ा है उसको थोड़ा सा रिव्यू कर लें. अगर आपके पास डायनेमिक्स की बुक है तो काइंडली इस 12th एडिशन के आखिर में डिफरेंट अपेंडिक्स में ये डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के फॉर्मूले रिवीजन के लिए आपको दिए गए हैं एक दफ़ा गो थ्रू कर लें फॉर्मूलों को. वी आर नॉट गोइंग टू चेक के आपका डिफरेंशिएशन या इंटीग्रेशन का एग्जाम लेना है लेकिन आपको एटलीस्ट बेसिक डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के जो फॉर्मूले हैं वो आपको आने चाहिए साइन का डिफरेंशियल कॉस का डिफरेंशियल क्योंकि वो आगे जगह जगह इस्तेमाल हो रहे होंगे तो कोशिश करें जो बेसिक डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के फॉर्मूले हैं आप उनसे थोड़ा सा नो हाउ रखते हो ताकि हम जो है वो उनको यहाँ फ्रीक्वेंटली यूज करेंगे. वो आप अपनी डायनेमिक्स की ये 12th एडिशन वाली बुक के मुख्तलिफ अपेंडिक्स जो गिवन है मेरे ख्याल में अपेंडिक्स 1 या 2 है जिसमें इन फॉर्मूलों को रिवाइज कराया गया वो एक दफा जाके थोड़ा सा गो थ्रू हो जाए. सो लेफ्ट साइड पे डीवी को आपने इंटीग्रेट किया आपके पास वी आ गया राइट साइड पे जब आपने इंटीग्रेट किया डीटी को तो आपके पास टी आ गया. सो द वीटी रिलेशनशिप वुड बी इक्वल टू वी इक्वल टू 10t. For first phase of motion, the extreme time limits are t equal to 10 seconds. So putting the value of t equal to 10,
will give you the value of velocity to be equal to 100 meters per second. That is, this particle would have a velocity of 100 meters per second at the end of phase 1 of motion. So, agar main graph ki baat karun, VT graph ki, V aur T ka relationship aapke paas kya hai? 10T. Graph kis tarah ka aana chahiye? Since again, it is a linear relationship, so it is going to be a straight line starting from origin till 100 meter per second, time 10 and V 100 meter per second. So, ek tarah se aapka first phase of motion ka graph jo hai wo yun banna chahiye, jisme aapke paas ye velocity ki value jo hai wo 100 aa jani chahiye. So, this is going to be the graph, VT graph for the first phase of motion. Is it clear to all of you? Okay, now the second phase is critical. For the second phase of motion, which is from 10 till T dash, the acceleration is again constant, but it is A equal to minus 2 meters per second square. So again, writing dV equal to A dt, it would become dV equal to minus 2 dt. The important thing here is ki aapne ye jo integration ki limits lagani hai, inko thoda sa dhyan mein rakhna hai. Wo integration ki limits kya hai? Ki since it is the second phase of motion, so the final boundary conditions of phase 1 would now become the initial conditions of phase 2. It means ke left side pe aap velocity ki limits laga rahe hain, to chunke end of the phase 1 pe velocity 100 meter per second thi, to aapne velocity ki jo lower limit hai usko 100 apni is integration mein jo hai wo put karna hai. Isi tarah aapke paas jo time ki lower limit thi at the end of phase 1 was 10 seconds, so aapne usko yahan 10 ke barabar put kar lena hai. So kindly, यहाँ तो सिर्फ दो फेजेस ऑफ मोशन है, मे बी कभी आपको एक इरेटिक मोशन पार्टिकल का गिवन हो जिसमें तीन या चार फेजेस हो, तो हर फेज में आपने यही लॉजिक को अप्लाई करना है कि द फाइनल द इनिशियल कंडीशंस ऑफ फेज 1 वुड बिकम द फाइनल सॉरी द फाइनल कंडीशंस ऑफ फेज 1 वुड बिकम द इनिशियल कंडीशंस ऑफ फेज 2. सिमिलरली फेज 2 की जो फाइनल कंडीशन है दे वुड बिकम द इनिशियल कंडीशंस ऑफ फेज 3 एंड सो ऑन. सो वंस यू इंटीग्रेट इट, the velocity time relationship for this second phase of motion would comes out to be V equal to minus 2t plus 120. So this is going to be the velocity time relationship for the second phase of motion, that is from 10 till t dash. Okay, now since the particle was decelerating, particle decelerate ho raha tha, so once it is decelerating, what should be the value of velocity at the end of phase 2? यानी वो डिसेलेरेट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं जाके आपका ये पार्टिकल रुक जाना है. सो वंस दिस पार्टिकल स्टॉप्स, देन द वैल्यू ऑफ वेलोसिटी इज गोइंग टू बी इक्वल टू जीरो. सो पुटिंग द वैल्यू ऑफ वी इक्वल टू जीरो इन दिस इक्वेशन विल गिव यू टाइम टी इक्वल टू 60 सेकेंड. देयरफॉर आपके पास ये पार्टिकल अगर इस रेट के साथ डिसेलेरेट होता गया तो इट इज गोइंग टू स्टॉप एट टी इक्वल टू 60 सेकेंड. सो वो टाइम टी डैश आपने डिटर्मिन कर लिया जो आपसे पूछा गया था. बट इसका वीटी ग्राफ की अगर हम बात करें तो व्हाट शुड बी द वीटी ग्राफ फॉर दिस सेकंड फेज ऑफ मोशन? सेकंड स्टूडेंट जो यहाँ फिजिकली मौजूद है, आप बता सकते हैं ये ग्राफ सेकंड फेज का कैसा होगा? क्यों नहीं बता सकते? क्या रिलेशनशिप है वी और टी का सेकंड फेज का? इट इज वी इक्वल टू माइनस टू टी प्लस 120. सो इट इज अ लीनियर रिलेशनशिप. सो द ग्राफ इज गोइंग टू बी अ स्ट्रेट लाइन. स्लोप क्या आ रही है आपके पास इसमें? माइनस टू. सो नेगेटिव स्लोप का क्या मतलब है? द स्लोप इज डिक्रीजिंग. सो आपके पास अगर पहले फेज का ग्राफ ये आया था, इट मींस के सेकंड फेज का ग्राफ कुछ इस तरह का आना चाहिए. कहां जाके ये एक्सिस को कट करना चाहिए? 60 के ऊपर. सो आपका एक तरह से ग्राफ जो है वेलोसिटी जीरो हो रही है, तो आपका ग्राफ वीटी का इस तरह बन जाना चाहिए. सो द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन the velocity time relationship is 10t, तो आपका graph ये बना था. For the second phase of motion, since the slope is negative, आपकी velocity zero हो रही है, so v equal to minus 2t plus 120, आपका graph जो है वो कुछ इस तरह का plot होना चाहिए. I hope के this velocity time graph and this time t equal to 60 seconds is clear to all of you. अच्छा चलें एक छोटा सा सवाल आपसे, just a minute, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं? अच्छा एक सेकंड, पहले मैं एक सवाल करूं, मैं भी शायद उसी वही सवाल आप ही करना चाह रहे हो. मेरा सवाल आपसे ये है कि t इक्वल टू 60 सेकंड्स आपके पास आया एट द एंड ऑफ फेज 2. अब क्या आप कहेंगे कि पहले फेज के एंड पे 10 सेकंड्स था,
10 प्लस 60 टोटल 70 सेकंड्स में जाके पार्टिकल स्टॉप हुआ है, यस और नो? यस वाले कौन है? और यस वाले अपनी लॉजिक ने फिर नो वालों से भी बात करते हैं. ओके, नो वाले कौन है? लास्ट स्टूडेंट, ये 70 पे जाके रुक रहे हैं या ओवरऑल 60 पे जाके रुक रहे हैं? तो कैसे आपने, क्यों ये हमें दोनों का ऐड नहीं करना चाहिए था? वजह दैट इज द रीजन कि आप कहीं गलती से ये ना कर दें कि 10 प्लस 60 70 ऑलरेडी आपने जो सेकंड 60 निकाला है उसमें इन इनिशियल कंडीशंस को शामिल कर दिए अपनी लिमिट्स में, तो यू डोंट नीड टू ऐड 10 प्लस 60. ऑलरेडी ये जो 60 आया है इसमें वो 10 शामिल हुआ है. सो ओवरऑल दिस पार्टिकल इज गोइंग टू स्टॉप एट टी इक्वल टू 60 सेकंड, जिसमें वो 10 सेकंड ऑलरेडी शामिल हुआ है. इज इट क्लियर जी तारिक? अब आप पूछना चाह रहे थे a is dv by dt, ऐसा ही है. तो dv कितना हो जाएगा? a dt. सिंपल, dt को उस तरफ ले गया हूं ना, so dv is a dt. ठीक है, उसके बाद मैंने दोनों साइड्स को इंटीग्रेट कर लिए. दोनों केसेस में यही है. पहले केस में a 10 था तो 10 dt हो गया, दूसरे केस में a माइनस 2 था तो माइनस 2 dt हो गया. लिमिट्स मैंने राइट साइड पे टाइम की पुट कर दी है, लेफ्ट साइड पे वेलोसिटी की पुट कर दी है. ओके, एनी अदर क्वेश्चन रेलेवेंट टू दिस वेलोसिटी टाइम कर्व विच एनी ऑनलाइन स्टूडेंट वॉन्ट टू आस्क? कोई क्वेश्चन, वो स्टूडेंट जो ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं, अगर आपका कोई क्वेश्चन है और आप पूछना चाहते हैं प्लीज रेज योर हैंड. आप कुछ पूछना चाह रहे हैं? सर बस इंटीग्रेट तो एक कांस्टेंट आता है, तो वो कांस्टेंट उस वक्त आता है जब आप इंटीग्रेशन की यानी बाउंड्री कंडीशंस पुट ना कर रहे हो. ठीक है, अगर आप जनरल लिमिट्स में इंटीग्रेट करें तो आता है, यहाँ आप चूंकि बाउंड्री कंडीशंस पुट कर रहे हैं तो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन जो है वो नहीं इन्वॉल्व होगा. ये तो मैथमेटिक्स आपने मैज्यूम कर रहा था कि आपने मैट्रिक एफएससी या एटलीस्ट कैलकुलस में पढ़ा हुआ होगा कि जब आप लिमिट्स लगा के इंटीग्रेट करते हैं तो कांस्टेंट नहीं आता है. ठीक है, एनी अदर क्वेश्चन? काइंडली जो स्टूडेंट यहाँ बैठे हुए हैं वो आपस में बात ना करें. जी अब्दुल्ला लियाकत, यू वांट टू आस्क समथिंग? जो सेकंड फेज के लिए इक्वेशन बनाई है इंटीग्रेशन में, एक बार दोबारा बता दें. देखें वो फिर मुझे इंटीग्रेशन समझानी पड़ेगी, मैं कोशिश कर रहा हूं. इंटीग्रेशन का तरीका नहीं, ये जो इस पे रेंज जो लगाई और जो माइनस वाला साइन है, ये वाला पार्ट सिर्फ. देखें ये जो माइनस वाला, ये माइनस टू की बात कर रहे हैं? यस सर. देखिये माइनस टू तो ऑलरेडी हमें गिवन है कि फॉर द सेकंड फेज एक्सेलरेशन इज माइनस टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो एक तरह से ये डीवी इक्वल टू ए डी टी है, लेकिन ए माइनस टू है तो इसलिए मैंने माइनस टू की वैल्यू यहां लगाई है. सो ये चीज क्लियर है आपको? यस सर. ओके, जहां तक ताल्लुक इन रेंज का है, तो अभी हमने बात की थी कि व्हेनेवर वी आर टॉकिंग अबाउट एरेटिक मोशन, आपकी जो फर्स्ट फेज की फाइनल बाउंड्री कंडीशंस हैं वो सेकंड फेज की इनिशियल कंडीशंस बन जाती हैं. सो लेफ्ट साइड पे अगर मैं देखूं, आप विद रिस्पेक्ट टू वेलोसिटी जो है वो इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं. सो वेलोसिटी की फाइनल बाउंड्री कंडीशंस क्या थी फर्स्ट फेज की? इट इज 100 मीटर पर सेकंड. सो वो सेकंड फेज की आपके पास इनिशियल कंडीशन हो गई है. इसी तरह टाइम की फाइनल बाउंड्री कंडीशंस फर्स्ट फेज की 10 थी, तो सेकंड फेज के ऊपर वो इनिशियल कंडीशन बन जाएंगी. दैट इज व्हाट एरेटिक मोशन इज ऑल अबाउट. Whatever are the final boundary conditions of the first phase, they would become the initial conditions for second phase. Similarly, अगर आपके पास यहाँ third phase भी होता, तो second phase की जो final boundary conditions हैं, वो आपकी third phase की initial conditions बन जानी थी. Is it clear? Yes, sir. Okay, now moving on to the second part of this question. That is, we need to draw the displacement time curve as well. Displacement time curve draw करने के लिए again for the first phase of motion, we have the velocity time relationship जो already हमने इससे पिछले slide के ऊपर find किया, that is v equal to 10t, but we also know that v is ds by dt, so ds would be equal to v dt, ऐसे ही है. So हमने किया क्या कि ds should be equal to v which is 10t here dt, और उसके बाद मैंने integrate कर लिए within the limits first phase में 0 से लेके s और 0 से लेके t. So the ST relationship would comes out to be S equal to 5T square. At the end of phase 1, the value of T is 10 seconds. So putting T equal to 10 in 5T square would give you the value of S to be equal to 500 meters. In other words, at the end of phase 1, this particle is located at a position coordinate of
500 meters. So ये तो इसकी s की वैल्यू हो गई. What about the st graph for phase 1? 5t square quadratic. किस तरह का polynomial बनना चाहिए, किस तरह का ग्राफ बनना चाहिए rather? It is going to be a parabolic curve. Maybe अगर मैं इसको s axis consider करूँ तो कुछ इस तरह का आपके पास ग्राफ बन जाएगा और ये final value आपके पास 500 meter हो जाएगी s की. Is it clear to all of you? Okay, now moving on to the second phase of motion, which is from 10 till 60 seconds. This is the second phase of motion for which in the previous slide you have found the velocity time function to be equal to minus 2t plus 120. Yaad hai ye function jo abhi humne find kiya tha the previous slide mein. So since v is ds by dt, again ds should be equal to v dt. So ds should be equal to v, which in this case here is minus 2t plus 120 dt. Condition wahi lagani hai ki the final boundary conditions of phase 1 should now become the initial conditions of phase 2. That is, ये जो 500 meters है ये आपके पास s की initial condition के तौर पे आ जाएगा phase 2 की. इसी तरह ये जो time का 10 seconds है ये आपके पास initial condition आ जाएगा for this second phase of motion. So 500 से लेके s और 10 से लेके t तक आपने इन दोनों sides को integrate करना है. इन limits का kindly आपने बहुत ख्याल रखना है क्योंकि अक्सर students जल्दी में करते क्या हैं कि आंखें बंद करके हमेशा, चूंकि हमें आदत पड़ी हुई है कि लोअर लिमिट को जीरो पुट करने की, तो आंखें बंद करके हम लोअर लिमिट को जीरो पुट कर रहे होते हैं. नहीं, ऐसा नहीं है. काइंडली आपने जब भी इरेटिक मोशन कंसीडर कर रहे हैं तो आप उसको चूंकि फेज वाइज एनालिसिस की कर रहे हैं तो आपने इन बाउंड्री कंडीशंस का बहुत ख्याल रखना है. ओके, नाउ वंस यू इंटीग्रेटेड द लेफ्ट हैंड साइड वुड बिकम एस माइनस 500, द राइट हैंड साइड वुड बिकम द इक्वेशन जो कि आपको शो की गई है. द फाइनल कंडीशन जब आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, जो एस टी रिलेशनशिप है, that comes out to be s equal to minus t square plus 120t minus 600. So this is going to be the st relationship for the second phase of motion. Ab kyunki already humne isse pichle step mein find kar liya hai ki at the end of second phase what was t dash, it was t dash ki baat kar raha hu jisme jaake wo ruk rahe hain, it was 60 second. So putting the value of t to be equal to 60 would give you the value of s to be equal to 3000 meters. So at the end of 60 second time period, this particle is located at a position coordinate of 3000 meters. But again, कहीं ऐसा ना हो कि आप गलती में total distance या total displacement इसकी 3000 plus 500 equal to 3500 करो. नहीं, ऐसा नहीं है. Already 3000 में वो 500 शामिल हुए हुए हैं जो आपने boundary conditions में अपने शामिल किए. So this 3000 is the ओवरऑल पोजीशन कोऑर्डिनेट जिसके ऊपर इस पार्टिकल ने 0 से 60 सेकंड्स के दौरान ट्रेवल किया है. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? कोई क्वेश्चन जो यहाँ फिजिकली स्टूडेंट्स मौजूद हैं और वो पूछना चाहें रिगार्डिंग दिस होल एग्जांपल 12-7 और स्पेसिफिकली ये एसटी ग्राफ के हवाले से या उसके फंक्शन के हवाले से? अच्छा, इसका ग्राफ कैसा बनना चाहिए? देखें, अब उसके दो तरीके हैं ग्राफ बनाने के. आपको पता है कि टी स्क्वायर है और वो भी नेगेटिव टी स्क्वायर आ रहा है, तो बनना तो इसकी कर्व ही बननी चाहिए. लेकिन पहला तरीका क्या है जिसमें आपका टाइम जाया होता है? आप इस 10 और 60 सेकंड्स के दौरान जिस तरह इसने कहा टेबल, आपको तीन चार पांच पॉइंट्स लेके मुख्तलिफ टी के ऊपर मुख्तलिफ एस की वैल्यू फाइंड कर दें, उनको डॉट्स लगा के आप मार्क कर दें और आखिर में उन डॉट्स को ज्वाइन कर दें कर्व की मदद से. इसमें प्रोबेबली आपके 10 से 15 मिनट, शायद 10 से 15 तो नहीं लेकिन एटलीस्ट 5-7 मिनट तो ज़ाया हो रहे होंगे. मुझे आपसे वो एग्जैक्ट कर्व नहीं चाहिए, मैं सिर्फ आपसे कहता हूँ कि आप एक सिंबॉलिक कर्व जो है वो ड्रॉ कर दें. अपना टाइम बचाएं, एग्जैक्ट कर्व ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट एक सिम्बॉलिक कर्व आप ड्रॉ कर दें. अब वो सिम्बॉलिक कर्व में फिर बात ये आएगी कि कनकेव अपवर्ड या कनकेव डाउनवर्ड किस तरह आप ड्रॉ करेंगे. अगेन चॉइस अप टू यू, कोई एक कर्व आप ड्रॉ कर सकते हैं लेकिन टाइम अपना जाया ना करें एग्जैक्ट कर्व ड्रॉ करने में. सो द ग्राफ इज गोइंग टू बी दिस पर्टिकुलर ग्राफ के पहले 10 सेकंड्स में इट इज गोइंग टू बी दिस कर्व और अगले 10 सेकंड में क्योंकि माइनस टी स्क्वायर है तो उस कर्व की शेप थोड़ी सी इसने तो एग्जैक्ट कर्व बनाई हुई है. एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपसे एग्जैक्ट कर्व नहीं मान रहा, मैं आपसे कहता हूँ कि कोई एक सिम्बॉलिक कर्व आप ड्रॉ कर दें जो कि उस पैराबोलिक फंक्शन को रिप्रेजेंट कर रही हो. जी, कौन सा 600 कीजिएगा? मुझे तो 500 ही नजर आ रहा है, मैं भी दूर से आपको शायद 600. आप इसकी बात कर रहे हैं?
देखें इंटीग्रेशन हुई है, कोशिश करें कि इसको घर जाके खुद सॉल्व कर लें, लेकिन ये आना इसी तरह है, ठीक है। आप लेफ्ट साइड को भी देखें ना, लेफ्ट साइड में -500 आ रहा है, इसको राइट पे लेके जाएंगे तो इंटीग्रेशन ये सही हुई है। चलें इसी बहाने आपकी इंटीग्रेशन थोड़ी सी रिवाइज हो जाएगी, ठीक है। देखिए एक्सेलरेशन का डेरिवेटिव, देखिए आप एस का डेरिवेटिव लेते हैं तो आपके पास वेलोसिटी आ जाती है, वेलोसिटी का डेरिवेटिव तो आपके पास एक्सेलरेशन आ जाती है। एक्सेलरेशन का डेरिवेटिव जब आप लेते हैं तो आप थ्योरी ऑफ मशीन अभी आगे जाके पढ़ेंगे, उसमें एक टर्म होती है जो कि एक्सेलरेशन के डेरिवेटिव से आती है, बट फॉर द टाइम बीइंग चूंकि वो डायनेमिक्स में इन्वॉल्व नहीं है इसलिए हम उसको यहाँ नहीं पढ़ रहे। जी आप क्या पूछना चाह रहे हैं? ओके, एनी अदर क्वेश्चन जो कि आप में से कोई स्टूडेंट जो है वो जो फिजिकल मौजूद हैं वो कुछ पूछना चाहते हैं रिगार्डिंग एग्जाम्पल 12-7, ताकि फिर मैं ऑनलाइन स्टूडेंट्स की तरफ जाऊँ। ओके, दो स्टूडेंट्स हुआ अटेंडिंग ऑनलाइन, अगर आपका कोई क्वेश्चन है रिगार्डिंग दिस एग्जाम्पल 12-7 तो काइंडली आप पूछ सकते हैं। जी गुलरेज, आपको अनम्यूट में कर दूं या आप कर सकते हैं अपने आप को? सर कर सकता हूं जी, तो फिर पूछें आप क्या पूछना चाह रहे हैं। सर ये -t² + 120t - 600 ये जरा समझाएं ये कैसे आया सर? देखिए मैंने अभी जिस तरह यहाँ भी कहा है कि यही आपका इंटीग्रेशन का रिवीजन है, घर जाके इसको कोशिश करें कि एक दफा खुद इंटीग्रेट करके देखें, अगर फिर भी समझ नहीं आता तो कल आपने फिजिकली आना है, आप मेरे पास ऑफिस में आ जाएं, मैं आपको डिटेल से समझा दूंगा, बट आई एम एक्सपेक्टिंग कि डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन आपको आती होगी, एग्जैक्टली यही चीज आनी है, सिंपल इंटीग्रेट करना है ना, बल्कि पिछले स्टेप में मैंने ऑलरेडी इंटीग्रेट किया हुआ भी है, इंटीग्रेट करके आप लिमिट्स पुट करें जो कि 10 से लेके टी वाली लिमिट्स हैं, तो आपको एग्जैक्टली यही फंक्शन मिलेगा, ठीक है। अगर फिर भी नहीं समझ आता तो टुमारो यू कैन कम टू माई ऑफिस और मैं एक सादे पेज पे आपको मजीद इस इंटीग्रेशन को समझा सकता हूँ। इज इट क्लियर? यस सर। एनी अदर क्वेश्चन विच यू वॉन्ट टू आस्क अपार्ट फ्रॉम इंटीग्रेशन? नो सर। और कोई स्टूडेंट जो ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं, कोई क्वेश्चन नहीं है सो दैट वी कैन मूव फॉरवर्ड। Okay, since you have no other questions, so let us move to the third set of problem. जिस तरह हमने शुरू में बात की थी कि आपका ये जो टॉपिक है, you can have three different types of problem relevant to this topic. The first one are कि आपको ST curves given हो और आपसे कहा जाए VT और AT curve generate करें। The second set में आपको AT curve given था और आपसे कहा जा रहा था कि VT और ST curve जो है वो आप generate करें। द थर्ड सेट ऑफ प्रॉब्लम इज कि आपको आइदर वी एस गिवन और आपसे ए एस फाइंड करने के लिए कहा जा रहा हो कर्व, या ए एस गिवन और आपसे वी एस कर्व ड्रॉ करने के लिए कहा जा रहा हो। सो लेट अस मूव टू द थर्ड एग्जाम्पल विच इज 12-8। अगेन आपके पास एक पार्टिकल है विच इज ट्रेवलिंग अलॉन्ग ए स्ट्रेट लाइन एंड फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन द वेलोसिटी इज चेंजिंग विद रिस्पेक्ट टू एस as per the relationship shown to you, that is V equal to 0.2s + 10. For the second phase of motion, which is from 200 till 400 feet, the velocity is constant, which is 50 feet per second. So, aapke paas again, two phases of motion hai. Pehle phase mein Vs ka relationship aapko linear given hai. For the second phase of motion, aapke paas velocity jo hai, wo constant hai. Aapse kaha ja raha hai ke you need to construct the relevant एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट या ए एस ग्राफ जो है वो आपने बनाना है, और साथ साथ आपने एक और चीज भी डिटरमिन करनी है विच इज द टाइम नीडेड फॉर दिस मोटरसाइकिल टू रीच अ पोजिशन कोऑर्डिनेट ऑफ 400 फीट। तो ना सिर्फ आपने एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट कर्व जनरेट करना है बल्कि आपने जो है वो टाइम भी फाइंड आउट करना है जिस तक पहुँचते पहुँचते, यानी 400 फुट तक पहुँचते पहुँचते कितना टाइम जो है वो ये मोटरसाइकिल कंज्यूम कर रही है। So I hope के the question is clear to all of you. Okay, let us start with the acceleration displacement या AS curve. इससे हम अपना question जो है या solution जो है वो start करते हैं. So starting with the AS graph जो कि आपको show किया गया है, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आपको V equal to 0.2s + 10 ना given होता, नो टॉकिंग आप दोनों काइंडली, सो अगर आपको ये वेलोसिटी और एस का जो रिलेशनशिप है 0.2s + 10 फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन ना गिवन होता, तो आप उसी तरह वाई इक्वल टू
एम एक्स प्लस सी करते हैं यहाँ, तो इवन आपको सी फाइंड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको नजर आ रहा है कि दिस ग्राफ इज कटिंग द वाई एक्सिस एट 10, सो आपके पास डायरेक्टली वाई इंटरसेप्ट 10 आ जाना था। स्लोप का जहां तक ताल्लुक है तो वो 50 माइनस 10 ओवर 200 माइनस 50 हो जाता, 50 माइनस 10 ओवर 200 माइनस 0 हो जाता, तो आपको 0.2 उससे मिल जाना था स्लोप। सो अगर ये फंक्शन ना गिवन होता, यू कैन यूज द इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन टू डेवलप वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी वाला फंक्शन यूज करते हुए। ओके, एएस ग्राफ की अगर हम बात करें तो व्हाट इज द इक्वेशन और रिलेशनशिप व्हिच इज रिलेटिंग ए एस एंड वी? Do you remember that kinematic equation? ADS equal to VDV. So we are going to use this relationship here, which is ADS equal to VDV. But since here V is defined to us as a function of S, so हम करेंगे क्या कि ADS equal to VDV को थोड़ा सा modify कर लेंगे और हम इस DS को इस side के ऊपर ले जाएंगे. So our equation would become A equal to V dv by ds. अगर यही हमें a as a function of s के तौर पर define होता तो हम इसको integrate कर लेते, अब चूंकि हमें v as a function of s के तौर पर define है और a find out करने के लिए कहा जा रहा है, तो हम अपनी इस equation को थोड़ा सा modify कर लेंगे और ds को हम उस side पे ले जाएंगे ताकि हम v को with respect to s जो है वो differentiate कर सकें। Is it clear? ये पहला step हर एक को clear है? इसी में कुछ सवाल ऐसे भी आएंगे जिसमें आपको वी एस के बजाय ए एस का ग्राफ गिवन होगा, उस सूरत में आप क्या करेंगे कि आप ए डी एस इक्वल टू वी डी वी आप दोनों साइड्स को इंटीग्रेट करके अपना वो वी का वैल्यू जो है वो फाइंड करेंगे। यहाँ चूंकि वी एज अ फंक्शन ऑफ एस के तौर पे गिवन है तो इट मींस कि आप वी को डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एस, तो आपने डी एस को ऊपर जो है वो ले गए। सो योर इक्वेशन वुड बिकम ए इक्वल टू वी डी वी बाय डी एस। इज इट क्लियर टू ऑल? ओके, अब थोड़ा सा सोल्यूशन की तरफ वापस आए। जिस तरह भी बात हुई आपके पास a इक्वल टू वी डी वी बाई डी एस हो जाएगा। v आपको ऑलरेडी फर्स्ट फेज के लिए गिवन है, वी आर नाउ कंसिडरिंग द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 0 to 200 feet। सो फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन द वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ s इज गिवन टू s एज 0.2 s + 10। सेकेंड स्टेप में आपने क्या करना है कि dv by ds फाइंड करना है। So dv by ds क्या होगा? If v is defined to us as 0.2 s + 10, dv by ds क्या होगा? The first derivative of v with respect to s. So what is going to be that first derivative of v with respect to s? 0.2 s का derivative 0.2 हो जाएगा, 10 का derivative 0 हो जाएगा. So overall d by ds would be equal to 0.2. So dv by ds is आपके पास 0.2 आ जाएगा for this particular case. अब आपने एक बात का ख्याल रखना, जब ये derivative find कर रहे हो, since in this case v is defined to us as a function of s, तो dv by ds आपके पास simply इस तरह आ जाएगा। लेकिन कभी आगे situation ऐसी भी आ सकती है कि आपके पास से, बल्कि चलें उस situation को हम अगले topic में जो आज start करेंगे उसमें discuss करेंगे कि maybe y आपको as a function of x के तौर पे डिफाइन हो rather than as a function of t, और आपसे कहा जा रहा है कि dv by dt फाइंड करें, तो वो क्या हो जाएगा? तो चेन रूल याद है, dv by dx into dx by dt, तो कहीं कहीं आपको वो चेन रूल का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन इस टॉपिक में नहीं, अगले टॉपिक में उसकी बात आएगी। यहां तो ऑलरेडी v आपको एज अ फंक्शन ऑफ s के तौर पे डिफाइन है, तो यू कैन इजीली डिफरेंशिएट v विद रिस्पेक्ट टू s, dv by ds आप फाइंड कर सकते हैं। इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? तो आपने किया क्या, a आपके पास था v which is 0.2 s + 10 and dv by ds which is equal to 0.2. at the end of first phase the value of s was 200, so putting the value of s equal to 200 will give you the value of acceleration to be equal to 10 ft/s². that is, this particle would have a value of acceleration to be equal to 10 ft/s² at the end of phase. Clear hai yahan tak? Okay, what should be the graph look like? A और S का graph अगर मैं first phase का बनाऊं तो कैसा बनना चाहिए ये graph, जिससे पूछा जाए? Again, बाकी लोग खामोश हैं जो physically यहाँ मौजूद हैं। जी, आपका क्या नाम है? हमजा। हमजा, kindly आप मुझे बता सकते हैं कि for the first phase of motion, what should be the graph of AS look like? बिल्कुल ठीक है, आपके पास चूंकि रिलेशनशिप ए और एस का 0.2
04s+2, इट मींस कि आपके पास ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन होना चाहिए। कहां से शुरू होनी चाहिए वो लाइन? जस्ट अ मिनट, हमजा को बताने दें। व्हाई इट शुड स्टार्ट फ्रॉम ओरिजिन? वही बात है कि हमारा चूंकि एक कॉन्सेप्ट, एक परसेप्शन बनी हुई है कि हर चीज हमने ओरिजिन से स्टार्ट करनी है या हमेशा लोअर लिमिट जीरो पुट करनी है। तो इसी में तो मैं कह रहा हूँ कि लोग गलती करते हैं। जी हमजा, दोबारा सोचें। यू कैन आइडेंटिफाई के ओरिजिन के बजाय कहीं और से स्टार्ट होनी चाहिए। जी हमजा से पीछे जो बैठा हुआ है, आपका क्या नाम है? हमजा ही है। ओके, आप बता सकते हैं कि ये ग्राफ, हमजा ने तो कहा कि स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, ठीक है, एग्रीड, क्योंकि लीनियर रिलेशनशिप है, बनी तो स्ट्रेट लाइन चाहिए किसी एंगल पे, या स्लोप उसकी 0.04 होगी, बट वेयर शुड दैट ग्राफ स्टार्ट फ्रॉम? जी फर्स्ट स्टूडेंट, यार एक और बात है, इस इक्वेशन को जरा y equal to mx plus c से कंपेयर करें। What is the y-intercept here? 2. So if the y-intercept is 2, this graph should start from 2 till 10. ठीक है? So आपकी straight line आनी चाहिए, which is starting from 2 till 10. So इसको simple compare कर लें mx plus c से। Slope आपके पास, अभी आपने ही जवाब दिया था किसी ने कि slope 0.04 है। तो जब स्लोप m 0.04 है, तो c आपके पास इसी equation से नजर आ रहा है कि 2 है, तो y-intercept इसका जो है वो 2 आ जाएगा। जहां तक आपका बात कि हम s इक्वल टू जीरो पुट करें, तो फिर भी तो वो y इंटरसेप्ट कितना आएगा? 2 ही आएगा ना, तो फिर आपके पास उसी हिसाब से y इंटरसेप्ट 2 आ जाना चाहिए। ओके, फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 200 टिल 400 फीट, फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन द वेलोसिटी इज कॉन्स्टेंट विच इज 50 फीट पर सेकेंड। सो अगेन यूजिंग द सेम रिलेशनशिप, a इक्वल टू v dv बाई ds, dv by ds, because v is constant, dv by ds would be equal to 0, and thereby the acceleration would be equal to 0 for the second phase of motion. So the overall graph for the second phase of motion is going to be like this, ke aapke paas first phase ki straight line aayi hai, aur second phase pe aapke paas jo acceleration hai wo 0 hai. ये स्ट्रेट लाइन जो है ये 2 से स्टार्ट होके 10 तक जो है वो जा रही है, और फंक्शन इसका है 0.04s+2, जो कि ऑलरेडी आपने यहाँ डिटरमिन कर लिया फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन। इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? किसी को एएस ग्राफ के हवाले से कोई चीज जो ना समझ आई हो, कोई क्यूरी हो आपकी छोटी मोटी जो आप पूछना चाह रहे हो, काइंडली आप जो ऑनलाइन मौजूद हैं, अभी मैं उनसे बात नहीं कर रहा, जो फिजिकली मौजूद हैं उनकी कोई क्यूरी? ओके, नाउ दोज हु आर अटेंडिंग ऑनलाइन, अगर आपको इस एएस ग्राफ के किसी भी स्टेप से कोई इशू है, कोई क्वेश्चन है, तो आप पूछ सकते हैं। अगेन गुलरेज, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं काइंडली पूछ सकते हैं आप। सर, ये जो ADS is equal to VDV है, ये कहाँ से आया सर? आपने फर्स्ट वीक के लेक्चर्स आई होप के अटेंड किए होंगे। बिल्कुल सर, नहीं भी किए तो ऑनलाइन वो मौजूद हैं। ड्यूरिंग अवर 2 आवर क्लास हमने जो जनरल काइनेमेटिक इक्वेशंस पढ़ी थी, उनमें 3 हमने जनरल काइनेमेटिक इक्वेशंस पढ़ी थी। द फर्स्ट वन वॉज वी इक्वल टू डी एस बाई डी टी, द सेकेंड काइनेमेटिक इक्वेशन वॉज ए इक्वल टू डी वी बाई डी टी। अब हमने कहा यह था कि ये जो इक्वेशन 1 और 2 हैं, इन दोनों इक्वेशन से अगर हम डी टी को एलिमिनेट कर दें, तो आपके पास ये थर्ड रिलेशनशिप आ जाती थी काइनेमेटिक, विच इज ए डी एस इक्वल टू वी डी वी। सो अगर आपको वो याद नहीं है, तो काइंडली उन लेक्चर्स को एक दफा दोबारा गो थ्रू कर लें। इज इट क्लियर? ठीक है सर। ओके, एनी अदर क्वेश्चन जो कि कोई ऑनलाइन स्टूडेंट करना चाहे? अभी ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट नहीं हुआ, हमें टाइम भी फाइंड करना है, जो कि अभी हम करते हैं, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग एयर ग्राफ में कोई चीज जो आप पूछना चाहें। ओके, कोई क्वेश्चन नहीं है, सो लेट अस मूव टू द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन। वो सेकेंड पार्ट क्या है कि अगर मैं इस ओरिजिनल क्वेश्चन पे वापस आऊं, वी नीड टू डिटरमिन द टाइम नीडेड फॉर दिस मोटरसाइकिल टू रीच अ पोजीशन कोऑर्डिनेट ऑफ 400 फीट। अगेन दोज हु आर फिजिकली प्रेजेंट हियर, द सेकेंड स्टूडेंट, आप बता सकते हैं वो टाइम हम कैसे फाइंड कर सकते हैं? द थर्ड स्टूडेंट,
आप बताना चाह रहे हैं जी, बताएं। डेफिनेटली हम करेंगे क्या कि ऑलरेडी फॉर द अगेन फेज वाइज हमने चलना है। फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन वी वर गिवन दैट वी इक्वल टू 0.2s + 10, बट वी ऑल्सो नो दैट वी इज बेसिकली ds बाई dt। सो हम करेंगे क्या कि dt को एक साइड पे ले जाएंगे और s वाली टर्म्स को एक साइड पे ले जाएंगे। सो dt वुड बी इक्वल टू ds बाई 0.2s + 10। यहाँ तक क्लियर है हर एक को? ओके, अब हम सिंपली जिस तरह उन्होंने कहा, क्या आपका क्या नाम है? अहमद। अहमद ने जिस तरह कहा उसके बाद हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे विद इन द स्पेसिफाइड लिमिट। सो क्योंकि यहाँ dt के हिसाब से कर रहे हैं, सो 0 टू t, यहाँ ds के हिसाब से कर रहे हैं, तो हम इसको 0 से लेके s तक इंटीग्रेट कर देंगे। वंस वी इंटीग्रेट इट, लेफ्ट साइड पे तो सिंपल इंटीग्रेशन है, हमारे पास t आ जाएगा। वॉट अबाउट द राइट हैंड साइड, 0.2s + 10 इन द डिनोमिनेटर, ये किस चीज का इंटीग्रल है, कुछ याद है? नेचुरल लॉग का इंटीग्रल है, लेकिन नेचुरल लॉग के इंटीग्रल में तो वो 0.2 तो नहीं आता, बतौर कांस्टेंट हम इसको बाहर, यानी हम बाहर क्या करेंगे कि 0.2 से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। जो ऊपर वाली चीज है वो अंदर जाके उसको नेचुरल लॉग बना देगी, जो नीचे 1/0.2 है वो कितना होता है, 1/0.2 इज बेसिकली 5। सो 5 आपका ये आ जाएगा, 5 नेचुरल लॉग ऑफ 0.2s + 10। अगेन थोड़ा सा कोशिश करें कि वो जो मैंने आपसे कहा है कि अपेंडिक्स 1 या 2 है डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन वाला, उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लें बेसिक फॉर्मूलों के हवाले से, आपकी कैलकुलस थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगी कि डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के कौन कौन से फॉर्मूले आपको जो है वो इस्तेमाल करने होंगे। सो दिस इज बेसिकली द नेचुरल लॉग फॉर्मूला, लॉग 0.2s + 10। आप जब वैल्यूज पुट करेंगे तो आपके पास टी जो है वो 5 नेचुरल लॉग ऑफ दिस -5 10 आ जाएगा। पुटिंग द वैल्यू, आपके पहले फेज के बाद एस की क्या वैल्यू थी, इट वॉज 100। सो पुटिंग ऑफ एस इक्वल टू 200 विल गिव यू द वैल्यू ऑफ टाइम टू बी इक्वल टू 8.05 सेकेंड्स। इन अदर वर्ड्स, आपका जो पहला फेज है यानी 200 फुट का डिस्टेंस जो है दैट इज बीइंग कवर्ड इन 8.05 सेकेंड्स। यहां तक क्लियर है एक को? काइंडली ये नेचुरल लॉग वाला जो चीज है उसको एक दफा जाके रिवाइज कर लें कि नेचुरल लॉग क्या होता है। उसका सिंपली हम करते थे dx बाय, क्या फॉर्मूला था कुछ याद है नेचुरल लॉग वाला फॉर्मूला इंटीग्रेशन का? चलें वो आपको मैं एज अ नॉन सबमिटेड होमवर्क के तौर पे छोड़ता हूँ, एक दफा जाके जस्ट उसको गो थ्रू कर लें। ओके, नाउ कमिंग टू द सेकंड फेज ऑफ मोशन, जिस तरह अभी हमने बात की फर्स्ट फेज आपका 8.05 सेकंड्स में कवर हो रहे, फॉर द सेकंड फेज ऑफ मोशन द वेलोसिटी वाज कांस्टेंट। सो वंस द वेलोसिटी इज कांस्टेंट, आपके पास दो चॉइसेस हैं सॉल्यूशन की, मैं दोनों चॉइसेस आपको यहां समझाता हूं, बाकी आगे आपकी मर्जी है आप एक इवेल्युएशन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा मेथड जो है वो अप्लाई करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल कंसीडरिंग द फर्स्ट मेथड कि आप 200 से 400 फीट के दरमियान कहते हैं कि वेलोसिटी इज 50 विच इज कांस्टेंट, और वही तरीका जो आपने फेज वन के लिए अप्लाई किया था उसी तरीके को इस्तेमाल करते हैं, दैट इज 50 इक्वल टू ds बाय dt। इन अदर वर्ड्स dt आपके पास क्या आ जाएगा, ds ओवर 50, एंड देन यू इंटीग्रेट इट। बट वंस यू आर इंटीग्रेटिंग इट, आप इस चीज का ख्याल रखें जो कि मैंने यहाँ सर्कल किए, दैट इज द फाइनल बाउंड्री कंडीशंस ऑफ द फर्स्ट फेज वुड बिकम द इनिशियल कंडीशंस ऑफ दिस सेकंड फेज। सो चूंकि यहाँ विद रिस्पेक्ट टू टाइम कर रहे हैं, टाइम की ऑलरेडी आपने फर्स्ट फेज की बाउंड्री कंडीशन निकाली है विच इज 8.05, वो आपने यहाँ पुट कर ली है। यहाँ तक ताल्लुक एस का है तो ऑलरेडी आपको एस की बाउंड्री कंडीशंस फाइनल पता है फर्स्ट फेज की विच इज 200 फीट, वो एस आपने यहाँ 200 फुट जो है वो पुट कर ली है। अब जब आप इंटीग्रेट करेंगे लेफ्ट साइड पे आपके पास टी आ जाएगा इंटीग्रेट करने से, सो लिमिट्स पुट करें टी और 8.05 की, तो टी माइनस 8.05 आपका लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएगा। राइट हैंड साइड पे 1/50 बाहर आ गया, ds का इंटीग्रल s हो जाएगा, तो जब आप लिमिट्स पुट करेंगे वो s माइनस 200 हो जाएगा। क्या चीज देखें, अभी हम सेकंड उसकी तरफ आते हैं, मैं पहले इसको एक्सप्लेन कर दूं। आप जो बता रहे हैं दैट इज द सेकंड सोल्यूशन जिसकी अभी हम बात करेंगे। द फर्स्ट सोल्यूशन इज कि जिस तरह हमने स्टेप वन किया है
जीरो से 200 के दरमियान वही स्टेप हम इस पर रिपीट कर देंगे। अच्छा, अब आप करते क्या है कि वंस यू सॉल्व इट, व्हेन एस इक्वल टू 400, आप एस की 400 वैल्यू यहां पुट करेंगे तो इट विल गिव यू द वैल्यू ऑफ टी टू बी इक्वल टू 12.05 सेकेंड। इट मीन्स के एट द एंड ऑफ सेकेंड फेज द टाइम इज 12.05 सेकेंड। अब ऐसा ना हो कि आप टोटल टाइम के लिए इस 12.05 को ऐड कर रहे हो 8.05 में और आप कहें कि 20.10 जो है वो टोटल टाइम है। नहीं, ऐसा नहीं है, ऑलरेडी ये जो 12.05 आया है इसमें वो 8.05 आपने शामिल किया हुआ है। जिस तरह से पिछले केस में जब हम पिछला प्रॉब्लम कर रहे थे तो हमने कहा था कि इनको ऐड नहीं करना, ऑलरेडी आपकी लिमिट्स में वो इंक्लूड हुआ हुआ है। सो दिस 12.05 इज बेसिकली द टोटल टाइम विच दिस पार्टिकल हैज टेकन टू कवर अ डिस्टेंस ऑफ 400 फीट। इज इट क्लियर? ये सेकंड ये स्टेप क्लियर है, उसके बाद फिर मैं दूसरे सोल्यूशन पे भी आता हूँ जो कि तारिक जिक्र करने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, नाउ इफ यू वॉन्ट टू यूज दैट कॉन्स्टेंट, देखिए सेकंड फेज में क्या है, एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट, सो इफ द एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट आप किसी और तरीके से भी ये टाइम फाइंड कर सकते थे। वो क्या तरीका था? कौन सा? जो ओरिजिनल फॉर्मूला है वो क्या है? सबसे पहले तो आप मुझे वो बताएं, फिर मैं वो तारिक वाले फॉर्मूले पे आता हूँ। अच्छा तारिक, एक और बात, चलें आप ये जो कह रहे हैं एस इक्वल टू वी टी, ये किधर से आए? वो ओरिजिनल इक्वेशन क्या है? एस इक्वल टू एस नॉट प्लस वी नॉट टी है, जिसको आप वी टी कह रहे हैं, प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। सो सिर्फ वी टी क्यों रह गया? बिकॉज एस नॉट हमने फिलहाल निकाल दिया, हम कहते हैं कि हमें सिर्फ उस फेस का डिस्टेंस चाहिए। हाफ ए टी स्क्वायर किधर गया? सिंस ए वॉज जीरो, सो हमारे पास जो ओवरऑल वो रिलेशनशिप बचेगी वो एस इक्वल टू वी टी बच जाएगी। अब अगर आप वो रिलेशनशिप लगाते हैं तो एस इक्वल टू वी टी का मतलब क्या है? वी इज आपके पास सेकेंड फेज के लिए 50, एस आपके पास क्या है? 400 माइनस 200 विच इज 200, सो 200 डिवाइड बाय 50 विल गिव यू द वैल्यू ऑफ टी टू बी इक्वल टू 4। अब चूंकि आपने इस सेकेंड तरीके से जो हम सॉल्यूशन फाइंड कर रहे हैं इसमें पहली की लिमिट शामिल नहीं की, तो फिर आप इस 4 को 8.05 में ऐड करेंगे तो देन इट विल गिव यू द टोटल टाइम ऑफ 12.05 सेकंड। सो काइंडली एक बात का ख्याल रखें कि कोई एक तरीका आप सही वाला फॉलो कर लें, या तो आप इससे 4 निकाल के उसको 8.05 में ऐड कर रहे हो तब भी ठीक है, या फिर आप इसी तरीके से उन लिमिट्स को काउंट करते हुए डायरेक्टली 12.05 निकालें। लेकिन काइंडली ये ना करें कि आप कह दें टोटल डिस्टेंस 4 में कवर हो रहा है या 8.05 प्लस 12.05 इक्वल टू 20.10 में कवर हो रहा है। कोई एक सही तरीका इस्तेमाल कर लें, चॉइस आपके पास अपनी है। चूंकि कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन का केस है आप डायरेक्टली एस इक्वल टू वी टी लगा सकते हैं, जिससे आपको सिर्फ उस फेज का टाइम मिलेगा, उसको ऐड कर दें टू द फर्स्ट फेज टाइम इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द टोटल टाइम। या दूसरा तरीका क्या है कि ऑलरेडी आप ये इंटीग्रेशन की लिमिट्स ही ऐसी लगाएं कि उसमें वो टाइम ऑलरेडी इंक्लूड हो रहा हो। सो इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू जो यहाँ मौजूद है? किसी को कोई डाउट तो नहीं है इस टाइम के हवाले से? आई होप के आपके क्वेश्चन का भी आंसर मिल गया है। Okay, so those who are attending online, if you want to ask any question regarding this particular problem, you may ask. Otherwise, we are going to move towards the exercise problem. जी नहीं, ब्रेक बिल्कुल नहीं मिलेगी। जिस तरह मैंने कहा था कि दो घंटे वाली क्लास में हम ब्रेक नहीं करेंगे क्योंकि रिकॉर्डिंग वगैरह चल रही होती है, मैं कोशिश करता हूँ एक ही गो में रिकॉर्डिंग हो ताकि इसको अपलोड करना भी आसान हो। तो कोशिश यही होगी कि बजाय 10:30 पे छोड़ने के आखिर में 5 मिनट के बजाय आपको 10 मिनट की ब्रेक दे दीजिए और 10:15 से 10:20 के दरमियान आपकी क्लास में खत्म कर दूं ताकि वो ब्रेक आपको लंबी मिल जाए। ठीक है? ओके, दोज हु आर अटेंडिंग ऑनलाइन, इफ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन यू मे आस्क नाउ, अदरवाइज वी आर गोइंग टू मूव ऑन टू द एक्सरसाइज प्रॉब्लम। एक हमने एक्सरसाइज का प्रॉब्लम जो है वो करना है एंड देन फाइनली वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक। उसका सिर्फ हम इंट्रोडक्शन करेंगे और उस टॉपिक को फॉर्मली हम स्टार्ट करेंगे इन अवर नेक्स्ट वीक लेक्चर्स। जी, कोई हैंड रेज नहीं हुआ, सो इट मीन्स के ऑल द थिंग्स आर क्लियर टू ऑल। So let us move to the final problem of this topic. Now this problem is relevant to again the third set of problems, जिसमें मैंने कहा था कि या तो आपको VS given होगा और आपसे AS find करने के लिए कहा जा रहा होगा, जिसने अभी अपने example solve की है, या हो सकता है आपको AS given हो और आपसे
vs डिटरमिन करने के लिए कहा जा रहा हो. सो दिस पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट एंड ट्रेवल अलोंग अ स्ट्रेट ट्रैक विद द एक्सेलरेशन डिसेलरेशन कर्व एज डिफाइंड बाय द ग्राफ. दैट इज फॉर द फर्स्ट फेज विच इज फ्रॉम 0 to 200 मीटर्स. दिस पार्टिकल हैज अ एस रिलेशनशिप विच इज ए इक्वल टू 0.1s + 5. फॉर द सेकेंड फेज this particle is decelerating at a constant rate of minus 15 meter per second square. So you need to construct the relevant vs graph. Ek to vs graph banana hai apne phase graph se, and then since it is decelerating, ultimately it is going to stop. So what is going to be the s dash which this particle has traveled before it comes to rest again? दो चीजें आपने फाइंड करनी है, द वीएस ग्राफ एज वेल एज द एस जिस पे जाके ये रुक रहा है. ओके, स्टार्टिंग विद द एस ग्राफ. अब अगेन इसमें कौन सा रिलेशनशिप लगेगा? ए डी एस इक्वल टू वी डी वी. बट सिंस हेयर ए इज डिफाइंड टू अस एज अ फंक्शन ऑफ एस, तो हम इसको इंटीग्रेशन की फॉर्म में इस्तेमाल करते हुए वी फाइंड करेंगे, रादर देन पिछली एग्जांपल के केस में चूंकि वी एज अ फंक्शन ऑफ एस था तो हमने डिफरेंशिएशन के लिए डीवी बाय डीएस कर लिया था. तो आपने डिपेंड करता है, अगर वी एज अ फंक्शन ऑफ एस है तो डेफिनेटली डीवी बाय डीएस आप करेंगे या डिफरेंशिएट करेंगे. अगर ए एज अ फंक्शन ऑफ एस है और वी फाइंड करने के लिए कहा जा रहा है तो फिर आपने इसी इक्वेशन को इंटीग्रेशन की फॉर्म में इस्तेमाल करना है. सो फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन विच इज फ्रॉम 0 to 200 मीटर्स, वी डी वी इक्वल टू ए डी एस. सो आपके पास ए डिफाइन है 0.1s + 5 फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन. लेफ्ट साइड पे आपके पास वी था. ओके, अब आप जब इसको इंटीग्रेट करेंगे लेफ्ट साइड पे क्या हो जाएगा? वी स्क्वायर ओवर 2. राइट साइड पे आपके पास क्या हो जाएगा? 0.1s का इंटीग्रल 0.1s² / 2. 5 का इंटीग्रल 5s हो जाएगा. तो यहाँ जो वी स्क्वायर बाई 2 आ रहा है उस 2 को जब उधर लेके जाएंगे तो आपके पास ये फाइनल इक्वेशन आएगी, वी स्क्वायर इक्वल टू 0.1s² + 10s. सो वी वुड बिकम अंडर रूट ऑफ दैट फंक्शन. अंडर रूट वैसे अगर मैं रिप्लेस करूँ तो इसको मैं किस तरह लिख सकता हूँ? 1/2 के तौर पर लिख सकता हूँ. सो हमारे पास वी इक्वल टू 0.1s² + 10s आ गई. हम एस की पहले फेज की लिमिट्स पुट करें 200, इट विल गिव मी द वैल्यू ऑफ वेलोसिटी टू बी इक्वल टू 77.5 मीटर पर सेकेंड. सो एट द एंड ऑफ फेज 1 द पार्टिकल इज मूविंग विद अ वेलोसिटी ऑफ 77.5 मीटर पर सेकेंड. व्हाट शुड बी द ग्राफ लुक लाइक, द वीएस ग्राफ फॉर दिस फर्स्ट फेज ऑफ मोशन? अगेन इट इज गोइंग टू बी अ कर्व. वही बात है कि कोई एक सिंबॉलिक कर्व आप जो है वो ड्रॉ कर दें जस्ट टू रिप्रेजेंट के वो एक पैराबोलिक फंक्शन को रिप्रेजेंट कर रही है. पहला पार्ट क्लियर है रेक को? किसी को कोई डाउट इस पहले पार्ट के हवाले से? ओके, फॉर द सेकेंड पार्ट विच इज फ्रॉम 200 टिल एस डैश, आपके पास रिलेशनशिप वही है, वी डी वी इक्वल टू ए डी एस. लेकिन यहाँ ए की वैल्यू क्या हो गई है, जो कि आपके पास माइनस 15 थी फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन. सो पुटिंग दिस वैल्यू ऑफ ए इन दिस रिलेशनशिप एंड देन इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, बट मेक श्योर के यू आर पुटिंग द करेक्ट लिमिट्स हेयर. फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन द फाइनल बाउंड्री कंडीशन ऑफ वेलोसिटी वर 77.5. सो पुटिंग दैट 77.5 एज द इनिशियल वेलोसिटी कंडीशन फॉर फेज 2. सिमिलरली फॉर द फर्स्ट फेज ऑफ मोशन द फाइनल एस वॉज 200 मीटर या 200 फीट जो भी है, आपने उसको पुट कर दिया इनिशियल बाउंड्री कंडीशंस के तौर पे फॉर द सेकेंड फेज ऑफ मोशन एंड देन यू इंटीग्रेटेड वी स्क्वायर ओवर 2 माइनस 15 एस माइनस 200. ये आपके पास रिलेशनशिप आ जाएगा. अगेन 2 को आप उधर ले जाएं, इसको जब फर्दर सॉल्व करेंगे द फाइनल रिलेशनशिप वुड बी वी इक्वल टू माइनस 30s + 12006.25 होल रेस टू पावर 1/2. क्लियर है यहाँ तक ये फंक्शन तक? अगेन इसका कर्व कैसा बनना चाहिए? अगेन इट इज गोइंग टू बी अ पैराबोलिक कर्व, यानी आपका पैराबोला है, आपका जो फंक्शन है वो 1/2 की पावर के साथ है, तो एक कर्व बनेगा. वो उसको सिंबॉलिकली आप किसी भी एक कर्व से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बट एट व्हाट पॉइंट दिस कर्व शुड जॉइन द एस एक्सिस?
जब वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, बिकॉज हमने कहा यही है कि ये डिसेलरेट हो रहा है. वंस दिस पार्टिकल इज डिसेलरेटिंग, इट मीन्स के एट द एंड ऑफ फेज टू इट इज गोइंग टू स्टॉप. सो वंस दैट पार्टिकल स्टॉप, द वैल्यू ऑफ वी एट द एंड ऑफ फेज टू वुड बी इक्वल टू जीरो. सो पुटिंग द वैल्यू ऑफ वी टू बी इक्वल टू जीरो इन दिस रिलेशनशिप विल गिव यू द वैल्यू ऑफ एस टू बी इक्वल टू 400.2 मीटर. सो दिस पार्टिकल वुड बी एट अ पोजिशन कोऑर्डिनेट ऑफ 400.2 मीटर एट द एंड ऑफ फेज टू. अगेन ऐसा ना हो कि आप इस 400.2 को 200 से ऐड करें और कहें कि 600.2 पे जाके रुके. नहीं, ऐसा नहीं है. ऑलरेडी आपके ये सेकंड फेज है, इसमें पहले फेज की 200 वाली शामिल है. सो एट द एंड ऑफ दिस फेज टू इट वुड बी हैविंग अ पोजीशन कोऑर्डिनेट ऑफ 400.2 मीटर रादर देन 600.2 मीटर. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? कोई क्वेश्चन जो आप पूछना चाहें? दोज हु आर ऑनलाइन, आई होप के आपको भी क्लियर होंगी तमाम चीजें. कोई चीज, कोई क्यूरी आपकी जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं? ओके, सो नो क्यूरी मींस कि हम इस क्वेश्चन के आखिरी पार्ट की तरफ मूव कर सकते हैं. व्हाट वाज द लास्ट पार्ट, कोई याद है? इससे पिछली स्लाइड पे और क्या हमने फाइंड करना था? तो ग्राफ तो अभी बात हुई कि हमारे पास ये ग्राफ बन जाएगा. टाइम भी हमने फाइंड करना था. आर यू श्योर के टाइम फाइंड करना था? हमने एस डैश फाइंड करना था, जो कि ऑलरेडी हम कर चुके हैं. टाइम का तो जिक्र ही नहीं हुआ था. सो इट मीन्स दैट अवर प्रॉब्लम इज नाउ कंप्लीट. मजीद इसमें कोई चीज जो है वो नहीं बची है. एनी क्यूरी रेलेवेंट टू दिस होल टॉपिक जो आपकी समझ ना आई हो, आप कुछ पूछना चाहते हैं? अब हमने देखें हर तरह का प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया. इन चार के अलावा और किसी तरह का प्रॉब्लम इस टॉपिक में पॉसिबल नहीं है. या एस टी से वी टी, ए टी या ए टी से वी टी और एस टी, दोनों हमने दोनों तरह के प्रॉब्लम सॉल्व कर लिए हैं. ए एस से डी एस, ए एस से वी एस या वी एस से ए एस, अगेन दोनों तरह के प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर लिए हैं. तो अब एक्सरसाइज के जितने प्रॉब्लम्स आपको प्रैक्टिस के लिए कहें वो सॉल्व करने की कोशिश करें, और जितना ज़्यादा टाइम बचता है उसके अलावा जितने आप प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे आपकी उतनी ही डाउट्स जो है वो क्लियर होती चली जाएंगी, उतनी बेहतर आपकी प्रैक्टिस होगी और इवेल्यूएशन में आप उतना ही बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं. सो ट्राई टू सॉल्व एज मैनी नंबर ऑफ प्रॉब्लम एज पॉसिबल इन ऑर्डर टू हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ दैट, ऑफ दिस पर्टिकुलर टॉपिक. ओके, सो शैल वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक? नो, चलें उसके थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, कोई प्रॉब्लम वगैरह सॉल्व नहीं करेंगे. या चलें कल कर लेंगे, कल कोई क्लास है? ओके, सो लेट अस स्टॉप टुडेज लेक्चर हियर. वैसे भी चूंकि इंट्रोडक्शन अगर हमने किया भी इंट्रोडक्शन, वैसे जबानी हम बता सकते हैं कि अप टिल दिस पॉइंट वी हैव कंसिडर्ड द रेक्टिलिनियर मोशन ऑफ अ पार्टिकल. दैट इज दैट पार्टिकल वॉज कंस्ट्रेंड टू ट्रेवल अलॉन्ग अ स्ट्रेट लाइन. सिंस दैट वॉज ट्रेवलिंग अलॉन्ग अ स्ट्रेट लाइन, सो वी ओनली रिक्वायर वन एक्सेस, क्योंकि सारे के सारा मोशन उसी एक एक्सिस के अलॉन्ग हो रहा था. सो वी ओनली रिक्वायर वन एक्सेस टू डिफाइन द काइनेमेटिक्स ऑफ दैट पार्टिकल. हाउएवर फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड वी आर गोइंग टू डील विद कर्विलीनियर मोशन ऑफ अ पार्टिकल इन विच टू और मे बी थ्री एक्सेस आर गोइंग टू बी इन्वॉल्व. सो जब तक स्ट्रेट लाइन की बात थी वहां तो हमारा वो एल्जेब्रिक स्केलर से काम चल गया था, वेक्टर्स हमने उस तरह यूज नहीं किए थे. बट फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड सिंस वी विल बी डिस्कसिंग द जनरल कर्विलीनियर मोशन एंड मोर देन वन एक्सेस आर गोइंग टू बी इन्वॉल्व, सो आपको वो तमाम काइनेमेटिक्स जो है वो इन टर्म्स ऑफ वेक्टर्स जो है वो डेवलप करनी पड़ेगी. वो वेक्टर्स की फॉर्म में जब आप डेवलप कर रहे हैं तो वेक्टर्स के लिए फिर आपको कोई ना कोई रेफरेंस पॉइंट और कोई ना कोई रेफरेंस एक्सिस डिफाइन करनी पड़ेगी. दैट रेफरेंस एक्सिस कैन बी आइदर द कार्टिजियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, जिसको हम एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम कहते हैं यूजिंग यूनिट वेक्टर्स, IGNK जिसमें हम काइनेमेटिक्स डेवलप करेंगे, और दैट कैन बी द सेकंड कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसको हम नॉर्मल एंड टेंजेंशियल कोऑर्डिनेट सिस्टम कहते हैं, उसके अलॉन्ग यूनिट वेक्टर्स डिफाइन करते हुए हमें काइनेमेटिक्स डेवलप करनी पड़ेगी. या तीसरा तरीका क्या है कि हमें सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स जो कि एक तरह से पोलर कोऑर्डिनेट्स की एक्सटेंशन है उसको हमने यूज करते हुए काइनेमेटिक्स डेवलप करनी होगी, लेकिन बात सारी के सारी वेक्टर्स के ऊपर चली जाएगी. तो हमें फिर जो है वो तमाम चीजें इन टर्म्स ऑफ वेक्टर्स डिफाइन करनी पड़ेगी. सो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक ऑनवर्ड वी आर गोइंग टू स्टार्ट यूजिंग वेक्टर्स फॉर अवर
kinematic equations rather than algebraic scalar quantities. Okay, any student who is attending online, आपका कोई question हो, मैं यहाँ से आपकी attendance download कर लेता हूँ. Okay, so your attendance sheet has been downloaded. अगर आपका कोई query नहीं है, so then we are going to stop the recording here, और फिर हम class start करेंगे on next Monday. ओके, चूंकि आपकी कोई क्यूरी नहीं है, सो लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग ऑफ टुडेज क्लास.